सिलिसेट झील पर पर्यटकों की आवाजाही बढ़ने के कारण सुरक्षा की दृष्टि से 2 अतिरिक्त सीसीटीवी कैमरे लगाए गए। सिलिसेट झील में दिन भर पर्यटकों का हुजूम उमड़ता रहता है। दिन भर लोगों का तांता लगा रहता है। सिलिसेट झील पर सुरक्षा की दृष्टि से टिकट विंडो गेट पर सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं और आगे पार्क में भी कैमरे लगाए जाएंगे, जिससे कि असामाजिक तत्वों पर निगरानी रह सके। कर्मचारियों का कहना है कि अभी टिकट विंडो पर 2 सीसीटीवी कैमरे लगा दिए गए हैं और निगरानी रखना जरूरी है, जहां सुरक्षा की दृष्टि